आवाज़ को आप अपने कानों में कैसे महसूस करते हैं जब वो ट्रेन अपनी रफ्तार पकड़ता है? तो उस आवाज़ को बैठे बैठे ट्रेन में आप कैसे महसूस करते हैं? जब ये ट्रेन धीमा होता है, किसी जंगल से रात के वक्त गुजर रहा है, तो उस आवाज़ को आप कैसे महसूस करते हैं? इन तमाम आवाज़ों को आपके सामने कोशिश कर रहा हूँ पेश करने की। अगर पसंद आए तो आपका प्यार, आपका आशीर्वाद जरूर चाहूँगा। लीजिए स्टीम इंजन मुंबई टू खंडाला। Yeah.